अस्सलाम वालेकुम जी, ये जी फरीद साहब हैं, ये पाकिस्तान के रेसलिंग के नेशनल कोच हैं। ये हमारे पास आए हैं जनरल एडजस्टमेंट के लिए। आज इन्हें एडजस्ट करेंगे और उसके बाद इनकी देख गर्दन में पाँव पेट पे रखेंगे, ठीक है जी। जी जनाब। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच कि आपने ये जनरल अलाइनमेंट की है। मैं समझता हूँ कि हर स्पोर्ट्समैन को ऐसी एक्टिविटी, ऐसी फिजियो करवानी चाहिए। इसमें होता है कि आप जनरल अलाइनमेंट, आपकी जो बॉडी पोस्चर है वो ठीक हो जाते हैं, आपकी परफॉर्मेंस जो है वो बढ़ जाती है, आप अपने आप को कंफर्टेबल में जोन में फील करते हैं और परफॉर्मेंस एनहांस होती है इससे आपकी।